आपने अपने पेट से कभी ना कभी तो गुड़गुड़ की आवाज़ लाजमी सुनी होगी। तो गुड़गुड़ की आवाज़ ये कैसे आती है, तो इसे समझने के लिए हमने समझना होगा कि हमारा जो है हम कोई भी फूड ले रहे हैं तो वो कैसे डाइजेस्ट हो रहा है और फीसेस में कैसे कन्वर्ट हो रहा है। ठीक है ना। हम कोई भी फूड का पार्टिकल ले रहे हैं अपने मुंह के अंदर, तो वो क्या हो रहा है, वो कन्वर्ट हो रहा है हमारे लार्जर इंटेस्टाइन में जा रहा है। तो कोई भी फूड का पार्टिकल है वो जब इंटेस्टाइन में जाता है तो इंटेस्टाइन क्या होता है, सिकुड़ता है, खुलता है, सिकुड़ता है, एक्सपेंड होता है। तो इस मूवमेंट को क्या कहते हैं, पेरिस्टाल्सिस। ये वेव की तरह मूवमेंट होती है, क्या, पेरिस्टाल्सिस। तो इसकी वजह से हमारी क्या, गुड़गुड़ की आवाज़ आती है। और इसी पेरिस्टाल्सिस वेव लाइक मूवमेंट की वजह से तो हमारी जो ग़िज़ा होती है वो डाइजेस्ट हो पाती है। और ये जो गुड़गुड़ की आवाज़ होती है खाली पेट में बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है। अगर वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ साथ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।